क्या आप जानते हैं भारत में कार का हॉर्न सिर्फ आवाज निकालने के लिए इस्तेमाल नहीं होता। फोर्ड के सीईओ जिम फेरले ने भारत के ड्राइविंग कल्चर को लेकर एक दिलचस्प बात बताई। Because in India, socially, it's completely normal to use your horn for any kind of communication in the car. उनका कहना है कि यहाँ के कार के हॉर्न को बाकी देशों के मुकाबले कहीं ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि भारत में हॉर्न का इस्तेमाल सिर्फ खतरे की वार्निंग देने के लिए नहीं होता। यहाँ ड्राइवर्स हॉर्न के जरिए एक दूसरे से कम्युनिकेशन भी करते हैं, फिर चाहे रास्ता बताना हो, सामने वाले को अलर्ट करना हो या ट्रैफिक में अपनी मौजूदगी जतानी हो, हॉर्न लगातार इस्तेमाल होता है। पापा हेलीकॉप्टर बन के जाओगे क्या? उन्होंने कहा कि यही वजह है कि हॉर्न्स को ज्यादा फ्रिक्वेंट यूज झेलने के लिए तैयार करना पड़ता था। जिम फेरले ने कहा कि भारत की सड़कों पर हॉर्न ओके प्लीज जैसे मैसेज इस कल्चर को और प्रमोट करते हैं। तो अब आपसे एक छोटा सा सवाल, आप बताइए, अगर आप एक 50 से 60 किलोमीटर की एक छोटी सी 1 घंटे की राइड करते हैं तो रास्ते में लगभग कितने बार हॉर्न बजाएंगे? भारत की रोड्स और ऑटोमोटिव दुनिया के ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए पावर इंजन को फॉलो और सब्सक्राइब करें।